हेलो गाइज, आज का वीडियो आपके लिए बहुत स्पेशल होने वाला है। ये हमारे स्टूडेंट जो एसएससी, जीडी, दिल्ली पुलिस, जो भी आर्मी वगैरह इनकी तैयारी कर रही है, ग्राउंड को में पहुंच गए हैं। अब आपको ऐसी 5-7 एक्सरसाइज बताएंगे जो दौड़ने से पहले करनी चाहिए प्रत्येक स्टूडेंट को जो तैयारी करे उनको। फर्स्ट एक्सरसाइज, नॉर्मल स्ट्रेचिंग। बॉडी को धीरे धीरे गर्म करना है। ये एक्सरसाइज कम से कम 5 मिनट तक करना है आपको। इस वीडियो में तो पूरी 5 मिनट तक नहीं दिखाएंगे आपको, पर कंटिन्यू बेटा कंटिन्यू रखना। दूसरी एक्सरसाइज, पैरों को आगे पीछे। ये हमारी दूसरी एक्सरसाइज है। इसको भी 5 मिनट तक नॉर्मल धीरे धीरे करना है। हमारी तीसरी एक्सरसाइज, इन एक्सरसाइजों से आप कभी भी रनिंग करते हो, जो फर्स्ट बार रनिंग करते हैं, जो भी कंटिन्यू करते हैं, अभी सर्दी का मौसम है तो ये एक्सरसाइज करने के बाद में आपको किसी भी प्रकार की इंजरी वगैरह नहीं होगी। एक्सरसाइज, कल का वीडियो इससे भी अच्छा आएगा आपके सामने। जो चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो। ये एक्सरसाइज बहुत ही अच्छी, जिन बच्चों के सीन पेन होता है उनके लिए सबसे बेस्ट एक्सरसाइज है ये कम से कम आप 80 मीटर तक चलिए ऐसे। ये भी एक्सरसाइज बहुत अच्छी है बॉडी को वार्म अप करने के लिए। अब हम लगाएंगे यहाँ पर 15 राउंड। 400 का जो हमारा ग्राउंड है, इस पे 15 राउंड लगाएंगे। आपको मैं ग्राउंड दिखा देता हूँ। ये हमारा ग्राउंड है, ये 400 मीटर का ग्राउंड है, बहुत ही शानदार ग्राउंड है। चलो स्टार्ट गो। ये पहला राउंड, हमारी टीम रवाना हो गई है पहले राउंड के लिए। स्टॉप कर लेते हैं वीडियो को। ये गाइस दूसरा राउंड हमारी टीम का। ये गाइस हमारी टीम का तीसरा राउंड जो आपके सामने इस प्रकार है। 3 राउंड कंप्लीट हो गए हैं। उसके बाद में भी हम काफ़ी एक्सरसाइज करेंगे। ये चौथा राउंड गाइस, आप देखिए चौथा राउंड इस प्रकार से फुल स्पीड से भी चल रहे हैं बच्चे, और 4 राउंड कंप्लीट। ये 5वां राउंड आपके सामने। ये गाइस 6वां राउंड आपको आ रहे हैं। क्या राउंड है? 15 राउंड कंप्लीट हो गए। उसके बाद में ये नॉर्मल एक्सरसाइज जो सांस कंट्रोल करने की एक्सरसाइज है, जिसका सांस फूल रहा है वो ये एक्सरसाइज करिए। कम से कम 5 मिनट तक ये एक्सरसाइज करिए। देखो सर्दियों में भी इनके पसीना आ गया है। और गाइज आज हम इतना ही दिखाएंगे, और कल का वीडियो इससे खास होगा आपके लिए जो आप फर्स्ट बार रनिंग कर रहे हो उनके लिए। सीन पेन कैसे होता है, क्या होता है, इसके बारे में भी आपको बताएंगे। अगले वीडियो के लिए आप बने रहे हमारे यूट्यूब चैनल टारगेट अग्निवीर। मैं फिजिकल ट्रेनर गुमान चौधरी आपको बहुत अच्छे अच्छे वीडियो दिखाऊंगा। आज का वीडियो इतना ही। ओके, गुड बाय।